दोस्तों वीडियो पूरा देखो, बहुत मजा आएगा। अरे भैया सुबह से कुछ नहीं खाए, कुछ पैसा दे दो। क्या सुबह से कुछ नहीं खाया है? नहीं भैया, दे दो मेरे भैया। रहते हुए कोई भूखा किससे रह सकता है? ये लो पूरा पर्स रखो। अरे नहीं भैया, सिर्फ 20 रुपया दे दो। अरे 20 रुपये में क्या होगा? ये लो पूरा पर्स रखो, बहुत लो पैसा भैया, अपने रख लो। पास। लेकिन भैया, अरे रखो रखो, कोई बात नहीं, रखो। रख लो भैया। कैसा लगा मेरा मजाक? अरे भाई